देखिए ये सर्दियों का मौसम है। हर शख्स को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, कंजेशन हर शख्स को है। तो उन तमाम के लिए इस मौसम में चंद अखरोट की गिरियाँ यानी 5 से 7 अखरोट की गिरी आप चूल्हे पर तवा रखें और इसको हल्का सा भून लें। ठीक है। बिल्कुल हल्का सा इसको भून लें और उसके साथ ही चंद दाने किशमिश के आपने ठीक है। उसी तवे पर हल्का सा जलाना नहीं है, पकाना नहीं है, सिर्फ हल्का सा उसको सौते करना है। सौते बिल्कुल करना है। सौते करने के बाद दोनों चीज़ें उतार लीजिए और एक वो जो साथ हमने लिए थे वो टुकड़े अखरोट के हल्का सा हमने उनको भून लिया है। तो एक टुकड़ा अखरोट का, एक किशमिश खांसी के लिए बेहतरीन है। ये 5 से 7 दाने अगर रोज़ाना 3, 4, 5 दिन मैक्सिमम अगर एक हफ्ते खा लें तो पुराने से पुरानी खांसी निकल जाती है। क्या बात है, जबरदस्त।